जिस लड़की को बचपन से माँ बाप संभाल के ले आया, सयान हुआ, शादी कर दिए, आज उस लड़की ने रोड पर चीख रही है कि मुझे बचा लो नहीं तो मार डालेगा। और सच में अगर इन लोग नहीं होते ना तो मार डालता हो। मार डालने के बाद यही होता, इंसाफ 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 कह के आदमी क्या कर पाता, कुछ नहीं कर पाता। कि अपनी मन पसंद से शादी की होती ना तो घर के लोग कहते कि अपना मन पसंद से किया, लेकिन ये अपना मन पसंद से नहीं किया, इनके घर के गार्जियन करवाए, तब भी तो वही हाल है।